इन खास जानवरों को देखने के लिए आपको लकी मैन वाला लक चाहिए। नंबर 1, पिंक कैटिडर्स। ये इतने रेयर है कि 500 नॉर्मल कैटिडर्स में से एक ही पिंक कैटिडर्स निकलता है, और ऐसा इसलिए क्योंकि इनका पिंक कलर इरिथिसम नामक म्यूटेशन से होता है। नंबर 2, टू टस्क नार्वेल्स। नॉर्मल नार्वेल्स के पास 10 फीट की टस्क होती है, लेकिन हजारों में एक नार्वेल के पास 2 टस्क भी होती है। नंबर 3, डामा गजेल्स। इन्हें आड्रा गजेल्स भी कहते हैं। इस प्रकार की गजेल्स 2000 में से एक ही मिलती है, और ऐसा इसलिए क्योंकि क्रिटिकली इंडेंजर स्पीसीज है जिनकी कुल संख्या 300 से भी कम बची है। ये सभी गजेल्स में सबसे बड़ी है और सबसे तेज दौड़ने वाली भी है। ये शॉर्ट बर्स्ट में 100 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार पकड़ लेती है।